ठंड के मौसम में कफ कोल्ड की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, चाहे वो बच्चे हो या बड़े, हर किसी को इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो आज सिर्फ 3 चीज़ों से बनने वाले एक बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद काढ़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए 7 से 8 तुलसी के पत्ते ले लेने हैं और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। फिर 7 से 8 है ना काली मिर्च के दाने लेने हैं, एक टुकड़ा अदरक का लेना है और इसे पीस लेना है और ये सारी चीज़ें पैन में डाल देनी है और 1 गिलास पानी डालना है। अब पानी को इतना पकाना है कि इसकी क्वांटिटी हाफ़ हो जाए। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें गुड़ भी ऐड कर सकते हैं और जब इसकी क्वांटिटी हाफ़ हो जाए तो इसे छान कर इसे थोड़ा सा ठंडा करके पी लें। इसका ना तो कोई साइड इफ़ेक्ट है और काफ़ी फ़ायदेमंद है। 4 से 5 बार पीने में ही आपकी जो कफ कोल्ड की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी।